Hello students, myself JVN Professor KP Chaudhary, and in the previous topic we discussed about the meaning and definition of the biology, and our next topic is aim and objectives of teaching biology in schools. Yeah, school curriculum. One of the important aim of education is to help the student to become responsible democratic citizen of the country. The main aim of education ka kya hai ki jo student hai wo responsible bane democratic citizen of the country. The responsibility of science teacher is not only to teach fact, principle and process of science, but also to facilitate students to discharge their social responsibility and preserve democracy as well. कि जो साइंस टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी यही नहीं है कि वे सिर्फ साइंस के बारे में उसे स्टूडेंट्स को तैयार करना होगा कि भाई उसकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी डेमोक्रेसी को कैसे प्रिजर्व रख सकता है. दे वुड एप्रिशिएट हाउ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैव डेवलप्ड एंड आर अफेक्टेड बाय मेन डाइवर्स इंडिविजुअल कल्चर एंड सोसाइटी. They need to be encouraged to appreciate and participate in the responsible use of science and technology for the benefit of society. कि स्टूडेंट्स को देखना है कि भी साइंस और सोसाइटी या साइंस और टेक्नोलॉजी दोनों को मिलाकर के सोसाइटी के लिए कैसे बेनिफिटेड होगी. ठीक है. They need to encourage to appreciate and participate in responsible use of science and technology for the benefit of the society. It is important to develop critical thinking in them about interconnectivity of the science, technology and society. कि उनके अंदर हम सोच डेवलप करें स्टूडेंट्स के अंदर कि साइंस टेक्नोलॉजी और सोसाइटी तीनों को कैसे इंटरकनेक्ट करो ताकि सोसाइटी का भला हो सके, एक हेल्दी और सस्टेनेबल सोसाइटी हम डेवलप कर सके. स्टूडेंट्स शुड बी एनकरेज टू डेवलप ए scientific vision about different issues, about acquiring and processing information, about science and technological development, उनके बारे में हम पता होना चाहिए, and their relevance to everyday life and long-term implication to the society. Science education aim to make the student to develop, क्या develop करना चाहिए? Scientific attitude. साइंटिफिक एटीट्यूड. इसलिए सो दैट इन लेटर लाइफ दे कैन हेल्प सोसाइटी मेक रैशनल चॉइस व्हेन कन्फ्रंटेड विद वेरियस पॉसिबिलिटी एंड चॉइसेस चैलेंजेस. ह्यूमन इन इक्विजिशनेस एंड यूजफुलनेस ऑफ नॉलेज ऑफ साइंस are the two main factors we have lead to them to continuously strive to understand the behavior of nature and use of the knowledge of science to make their life more comfortable. Dono ko all these endeavors of the humankind resulted in a new discipline known as the science. Science has influenced and benefited us so immensely that it has become indispensable. At the same time, society has also helped science to do. कि भाई साइंस सोसाइटी को हेल्प करे और सोसाइटी साइंस को हेल्प करे ग्रो. तो साइंस इनहांस द क्वालिटी ऑफ आवर लाइफ, क्वालिटी ऑफ आवर लाइफ उसको इनहांस करने का काम करे. एंड इट इज विजिबल इन ऑल वॉक ऑफ लाइफ सिंस साइंस हैज बीन डेवलप्ड बाय द पीपल who are part of a group, society, a country,
it is expected that their social, psychological, political, economical perception could change the course of development of science. Science education aimed for the learner to easily know the facts. कि फैक्ट के बारे में उसे नॉलेज नो द फैक्ट्स एंड प्रिंसिपल ऑफ साइंस प्रिंसिपल ऑफ साइंस और इसकी एप्लीकेशन इनके बारे में पता होना चाहिए. ठीक है. दूसरा एक्वायर द स्किल एंड एक्वायर द स्किल and understand the method. Understand the method of process that leads to generation and validation of science knowledge. ये काम करेगा. हिस्टोरिकल टू डेवलप ए हिस्टोरिकल एंड डेवलपमेंटल प्रोस्पेक्ट कि वे हिस्टोरिकल एंड डेवलपमेंटल प्रस्पेक्टिव ऑफ साइंस इसको डेवलप करना. ठीक है. फिर रिलेट द साइंस एजुकेशन टू द एनवायरमेंट. ये काम है कि वी इट रिलेट द साइंस एजुकेशन टू किसके साथ एनवायरमेंट कि वी नेचुरल एनवायरमेंटल है आर्टिफैक्ट है पीपल है या लोकल एज वेल एज ग्लोबल एंड इन एप्रिसिएट द इश्यू एट इंटरफेस ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी. ठीक है. थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल नॉलेज उसकी भी acquire करेंगे. acquire the theoretical and practical knowledge of skills. skills को knowledge होनी चाहिए. nurture the natural curiosity. ठीक है. कल्टिवेट द साइंटिफिक टेम्पर ये आपको डिफरेंट वो हैं आपके कि भाई लर्नर साइंस एजुकेशन का ये एम है ऑब्जेक्टिव है कि वो क्या क्या लर्नर उनसे सीखेगा. ठीक है. तो इसमें एक फर्स्ट आता है एक्विजिशन ऑफ नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग. एक्विजिशन ऑफ नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग कि इंपॉर्टेंट ट्रेट ऑफ ह्यूमन इज टू वंडर ऑब्जर्व इंटरैक्ट विद द सराउंडिंग एंड लुक फॉर मीनिंगफुल पैटर्न एंड रिलेशन बाय मेकिंग एंड यूजिंग न्यू टू एंड बिल्ड कंसेप्चुअल मॉडल टू अंडरस्टैंड दिस यूनिवर्स कि इंपॉर्टेंट ट्रेट है ऑब्जर्व इंटरेक्ट करे सराउंडिंग के साथ मीनिंगफुल चीजें मीनिंगफुल रिलेशंस के नए टूल्स डेवलप करे कंसेप्चुअल मॉडल डेवलप करे इस यूनिवर्स को कि नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग उसके अंदर बढ़नी चाहिए. सो वन कैन से दैट साइंस लीड टू जनरेशन ऑफ आइडियाज कि ये कह सके कोई कि साइंस क्या काम कर रही थी लीड टू जनरेशन ऑफ आइडिया हेल्पिंग टू मेक सेंस ऑफ ऑब्जर्व फैक्ट that get accepted if they fit the observation. It is important for children to acquire the knowledge of science content. कि बच्चों के लिए कि साइंस की उन्हें नॉलेज होनी चाहिए. Concept and underlying principle as they provide a sound base to explore the unknown and build further knowledge. Yet this cannot pass to children directly. In understanding, in addition, their understanding can be developed by the rote learning. कि सिर्फ पढ़ाने से उनकी understanding नहीं बढ़ पाएगी. It can be done by providing children relevant and
एप्रोप्रिएट लर्निंग अपॉर्चुनिटी कि उनके अकॉर्डिंग एज के अकॉर्डिंग उनके सिलेबस बनाया जाए, उनको वैसी सिलेबस बना के वैसे ही एक्सप्लोर करने के लिए दिया जाए, वैसे ही उसके अंदर हैबिट डेवलप करें। क्रिएशन ऑफ नॉलेज क्रूशियल टू चिल्ड्रन, द प्रीवियस एक्सपीरियंस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इट एज द एक्सपीरियंस लीड देम टू डेवलप न्यू आइडियाज। टीचर needs to collect such experience of children to build further knowledge of their previous knowledge, कि उसके ऊपर बेस करके पुरानी नॉलेज पे आगे भी बच्चा कुछ नया आइडिया जनरेट कर सके, नई चीजें बता सके। दूसरा है डेवलपमेंट ऑफ स्किल्स, कि साइंस इज अबाउट आस्किंग क्वेश्चन एंड फाइंडिंग आंसर टू देम थ्रू साइंटिफिक मेथड एंड इंक्वायरी, कि साइंस में तो भाई कोई भी क्वेश्चन तो क्वेश्चन और उसके आंसर एक साइंटिफिक मेथड के थ्रू होने चाहिए, ना कि द प्रोसेस द साइंटिस्ट यूज इट आर साइंस प्रोसेस स्किल्स। साइंस इज इंपॉर्टेंट टू ऑल यंग पीपल, नॉट ओनली टू अक्वायर द नॉलेज एसोसिएटेड विद इट बट ऑल्सो टू इम्बाइब इट इंक्वायरी एंड प्रोसेस। तो डूइंग एक्सपेरिमेंट रिक्वायर सर्टन स्किल्स विच आर कॉल्ड लेबोरेटरी स्किल्स, तो स्किल्स आर इन्वॉल्व इन ऑर्डर टू डू एक्सपेरिमेंट। स्टूडेंट्स हैव टू हैंडल एपरेटस केयरफुली, सेट अप द एपरेटस, परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट एंड मेक द करेक्ट ऑब्जर्वेशन, तो उसके अंदर स्किल डेवलप हमें करने पड़ेंगे। दीज आर द स्किल विच कम अंडर द लेबोरेटरी स्किल, जिस तरह हमने क्योंकि लेबोरेटरी में एक्सपेरिमेंट आपको कैसे करें, कैसे इंस्ट्रूमेंट रखोगे, कैसे उनको हैंडल करोगे, कैसे आपकी ऑब्जर्वेशन, तो ये लेबोरेटरी स्किल इस तरह की। व्हेन दे डू द एक्सपेरिमेंट इन द लेबोरेटरी दे हैव टू मूव विद अदर स्टूडेंट कोऑपरेटिवली शेयरिंग द रेस्पॉन्सिबिलिटी, आपस में एक दूसरे के साथ शेयरिंग। दिस डेवलप द फीलिंग इन द स्टूडेंट, दिस इज कॉल्ड जनरल स्किल। तो एक स्किल आपका लेबोरेटरी स्किल हमने डेवलप किया, दूसरा हमें जनरल स्किल डेवलप किया कि एक दूसरे की कैसे हेल्प हो गया। दीज स्किल आर नेसेसरी फॉर स्टूडेंट टू डेवलप व्हेन दे स्टडी बायोलॉजी। फिर है डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक एटीट्यूड, डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक एटीट्यूड, कि साइंटिफिक एटीट्यूड उनके अंदर डेवलप करना, कि साइंटिफिक एटीट्यूड इज अ कंपोजिट नंबर ऑफ मेंटल प्रोसेस, ए टेंडेंसी टू रिएक्ट कंसिस्टेंटली इन सर्टन वे टू ए नोवल या प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन। इसमें इंटेलेक्चुअल एक्यूरेसी है, इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी है, ओपन माइंडेडनेस है, रिस्पेक्ट फॉर एविडेंस है, क्रिटिकल थिंकिंग है, ये सब इसी के अंदर है। साइंटिफिक साइंटिस्ट बिकॉज ऑफ देयर थ्रस्ट फॉर नॉलेज बिकम परपेचुअल लर्निंग। स्टूडेंट हु स्टडी साइंस आर क्यूरियस, सो स्टूडेंट ऑफ बायोलॉजी आर ऑल्सो जिज्ञास होती है, नई नई चीजें क्या नई चीज इसके अंदर होनी चाहिए, क्यूरियस होना चाहिए, उसके क्यूरियोसिटी बढ़नी चाहिए उसके अंदर जितनी भी बढ़ सके। दे आर ट्रूथफुल इन द डूइंग द एक्सपेरिमेंट, मेकिंग द ऑब्जर्वेशन, रिकॉर्डिंग, रेस्पॉन्सिबिलिटी, रिपोर्टिंग। तो साइंटिफिक एटीट्यूड कैन बी नर्चर्ड ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम थ्रू द प्रोसेस रेलिवेंट नर्लिंग सिचुएशन दैट रिक्वायर द एंड क्रिएटिंग एन ओपन क्लासरूम एनवायरमेंट। तो बच्चों को एनकरेज कीजिए, उन्हें एक्सपेरिमेंट दीजिए ताकि वो उनके अंदर क्वेश्चन आस्किंग की हैबिट डेवलप, फ्रीली इंटरेक्ट कर सके। साइंस टीचर नीड टू प्रोवाइड चिल्ड्रन एक्सपीरियंस फॉर नंबर ऑफ साइंटिफिक एक्टिविटी एज बेस फॉर thorough understanding of science and developing scientific attitude and the temper. These are the aims of teaching the biology in the schools, कि बच्चों के अंदर knowledge acquire हो, आपस में understanding develop हो, उनके अंदर skills develop हो, दूसरा scientific attitude develop हो, scientific temper उनके अंदर। This is all about the aim and objectives of the why we teach the biology
या एड बायोलॉजी इन द स्कूल। थैंक यू। थैंक यू।